क्या आपने कभी चलता फिरता शोरूम देखा है, वो भी कपड़ों का? नहीं। तो ये देखो आइस ट्रक, इसमें आपको ट्रेंडी फैशन के क्लोथ और फुटवेयर मिल जाएंगे और ये कॉन्सेप्ट एंड मार्केटिंग मीशो का है। अब इसे ये फैशन ट्रक या क्लोथिंग ट्रक भी बोल सकते थे, बट इन्होंने इसको आइस ट्रक बोला। क्यों? क्योंकि ये डिपेक्ट करता है एक फ्रेश फैशन को। उर्फी जावेद का कोलैब था विद मीशो एंड शी इज प्रमोटिंग इट। बट आपको क्या लगता है, इसमें से उर्फी जावेद को कोई कपड़े पसंद आए होंगे? रिसेंटली इसे भी बैंगलोर की स्ट्रीट में देखा गया, बट क्या आप ऐसे शॉपिंग करना पसंद करोगे? ऐसे मार्केटिंग वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कर लेना और फिर मिलते हैं स्क्रॉल करते करते।